वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मकबूल रिएक्शन। फ्रेंड्स, दूसरी वीडियो की डिमांड थी कि LRP जो कि श्रीलंकन आर्मी की ट्रेनिंग सेशन हमने फर्स्ट वीडियो में किया था, आज उसका हम दूसरा हिस्सा देखने वाले हैं। तो जल्दी से चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। 201 recruits are fighting to become part of Sri Lanka's first part में बड़ी टफ ट्रेनिंग थी, इंटरेस्टिंग भी थी, बहुत ज्यादा इमोशनल भी थी। They are nearing the end of a brutal 50-kilometer march. Excessive heat, rugged terrain, and 50-pound packs are slowing the recruits down. But one recruit has just faced an even bigger obstacle. वो जंगल में जहाँ से एम्बुलेंस आई थी, वहाँ से स्टार्ट हो रहा है। जबरदस्त ट्रेनिंग has been attacked by an elephant. Every situation ready रखते हैं। ओए, बहुत जो जख्मी हुआ था फर्स्ट पार्ट। अलिया वो पैंतीन देख लेती हूँ। अलिया पीटी पासिंग तो हम यहाँ गिर लेती हैं। अलिया पीटी पासिंग नोट सात जाक मैं यहाँ घुमा रही सात जाक किन्हें दी आड़ी पारा मुकर सात जाक किन्हें नारी अलिया हरुना देख का इधर पासे पैक के करते हैं। अरे फैन ने अटैक किया। बहुत खतरनाक होते हैं फिर। इतने में मैं सामने बाजू टूट गया उसका। पुत्ती में आ गए इतने में कंटिन्यू करने बेरी भी ना कोशिश। टाइम इज नियरली अप फॉर द 50 किलोमीटर मार्च। 50 किलोमीटर मेरे ख्याल में है। इसने कंप्लीट कर लिया। बहुत मुश्किल है। वजन भी बहुत ज्यादा है। मार्च एंड एन इंजर्ड फुट द ओल्डेस्ट कैंडिडेट इन द कोर्स हैज जस्ट मैनेज्ड टू कंप्लीट इट ऑन टाइम। काकुले अमारुगति वेडी हिम्मत है यार इनकी। पार्ट में एक दिया डिटेन हिंदा मंगे का काकुल आबाद आमत करके मंग मगे अधिष्ठान हिंदा मंग में पॉइंट एक आउट। At the training grounds, recruits are gathering for a post-march inspection. అవలడ పాదిలి గల కోనేది అండిసెల్ కామటి కామ కొలాని వారం గేన్న కేల తెర్నాది ఏక తమ స్పెషల్ ఫోర్స్ సోల్దాదు ఏకి తీన వినియ పాదిది జంగల్ డిసిప్లిన్ ఏ కేల జనరేషన్ కొలే గాన ఉంట జంగల్ మై వేళ కేల పొడి కేల కడువది పార్సన్ నే ఇందా ఇట్ వాస్ దమ కడ్డి మన లవాదున్న మే. But it's not the most serious offense committed today. A recruit has been caught throwing away sand from his pack. It's an immediate dismissal from the corps. बहुत हिम्मत चाहिए। ये मंग तुंगिन लेगे कार ग्रैंड हिला वेरे दिला वामट है दिला गोड़ा बस वागन बेरवे के ही तब මං ආව කැම්පේ කොහොමද කැම්පේට එන එකේ වැලි අයින් කරනවා කියලා හිතාගෙන වැලි අයින් කරා. දැන් මේකේ එයා කරනවා කියලා කියන්නේ අනිවාර්යෙන් එයාගේ රියල් සිටුේෂන් එක තියා ඒ වගේ දාලා ඇවිල්ලා ඩිසිප්ලින් කඩනවා අනිවාර්යෙන්. Recruit numbers are dropping quickly. අත්තව මොඩි ඔඩියන් කසුව 27 other recruits have failed the march. काफी सारे फेल्ड भी हो जाते हैं इस मार्च में। 25 उतने आसान तो है नहीं, बहुत मुश्किल है। ये फेल हो गया। ये सारे फेल हैं। The 174 who remain are exhausted and hungry. They think they're about to enjoy their first real meal in 48 hours. इनके सदा है, दो मिनट में मुकम्मल करना है। लेकिन इनके सजाएं भी पनिशमेंट भी बहुत मुख्तलिफ हैं। नहीं, ये तो बिल्कुल अपने आप को टाइम टेबल के मुताबिक चलाना पड़ता है। एक डिसिप्लिन किस्म की जिंदगी होती है। Some men smuggled out apples.
mistake from one man means everyone suffers. In a combat situation, that rule is deadly serious. Lerps can penetrate hundreds of kilometers through difficult and hostile terrain. But when missions call for speed, Sri Lanka's special forces have faster ways of getting around. Maar kha kha ke polish ho ho ke jagah tak pahunchte hain ye. Aise nahi ke aise training se pehle hi inko maidan mein utar diya. Ye dekh. Aise dekhna. Acha ek dost bata rahe the ki ye world ki number 3 commando forces mein se ek hai. Number 3 pe hai ye puri duniya mein. Phir high training to chahiye. Number 3 pe hai. On missions where speed and access are key. अच्छा हमारी आदमी भी इनको ट्रेन करती है। नहीं ये फौजें ना इकट्ठा आपस में मिलजुल के एक दूसरे की ट्रेनिंग में मदद देती हैं। जिस चीजों में इनकी महारत है ये उनको सिखाते हैं, जिसमें उनकी महारत है ये उसको। जो ट्रेनिंग होती है ना ये इकट्ठी फौजें सारा करती हैं, एक दूसरे का एक्सपीरियंस शेयर करती हैं। ये नहीं होता कि कोई एक किसी को सिखाए। Instructors are upping the pace. Day 4. 174 survivors have to sprint 5.5 kilometers through the reserve's rugged landscape. Their toughest hurdle will be racing up a 15-meter high rock face. Temperature was high. पता नहीं कितने रह जाते होंगे बेचारे। They have just 36 minutes to complete the course. In this heat, dehydration can occur. प्यास 36 मिनट में और करना है। सर मेगा तो आज हम गोड़ा कमा और सामान्य इसे बलकाए ऐसे ना दुष्कर्म पाठमाला वाले का तो हम मेला पे पाठमाला गोड़ा सामान्य सामान्य विनियोग करना हमारे गोड़ा। देखो एक दूसरे की हिम्मत बटा रहे हैं। दुनिया के मुश्किल तरीन कोर्सेज में से ये सबसे मुश्किल है। मतलब मुश्किल में से एक है, सबसे मुश्किल तो नहीं कह सकते। हाँ, मुश्किल में से एक। हाँ, लेकिन ये भी हमारे लिए तो बहुत मुश्किल है। इम्पॉसिबल है। But recruit 199 is showing early stages of heat stroke. Dehydration. If he's not treated immediately, it could be life threatening. Kanwarat na. Atari man sa bichiyad ni. Baapay na. Angli pay na. Kiyad. Angli kiyad. बस वो पानी की कमी हो जाती है ना इस वजह से। इस्टो को आदिर तुनाती ना नहीं तुने कोतना दिखी नहीं कितना हमने ना करने। If they can't control his temperature and get fluids in him fast, he could go into shock. Just उसके आँखें मूव कर रही हैं बस। इसलिए बोलते हैं ना मुल्क की हिफाजत करना आसान काम नहीं है, ये इन लोगों का काम ही है। हम तो बस देखें। Recruit 2 is a veteran special forces soldier who was shot during the war. हम तो एंड पे देख के आ कहते नहीं हो सकता हूं। मानुषी मेहमेदी पॉइंट एक में बैठे वेडी बाहर का ये तो मैं कपल कैल तुनकट काट लिया। वाला वाला मास आया केटिया हॉस्पिटल के ऐसे बैग गया ना तुने विशेष बल तुंगे विशेष बल का है। दिगदुर में मासे कांडा है मुंगे ना इतना ही पुतल गोड़ा क्लियर कर दी इन्हें इन्हें गोड़ा कहा एक दिन तो मैं कैटेगरी फिट कर लत मंग लड़कों से करना है बला पर तो तिब्बत। It's the end of week one. 33 men haven't made the grade. And for the 174 that remain, things are about to get even tougher. यकीन कर बोला भी नहीं जा रहा देख के ना इतना। ये देख in a battle situation these men could be कितनी मुश्किल ट्रेनिंग करते हैं ये लोग बहुत ज्यादा। 174 recruits are fighting to become a part of Sri Lanka's elite long range patrol.
अभी 8 दिन हुए हैं। दूसरा पार्ट मुकम्मल हो गया है। ये मुझे नहीं पता था इसके इतने अच्छे आगे पार्ट भी। हम तो पहला करके समझे थे कि ये है, लेकिन रिकमेंड करते हैं आप जैसे दोस्त हमें, तो हमें ये मेरे ख्याल में पहले पार्ट से बहुत ज्यादा बहुत आगे था। बहुत आगे, बिल्कुल बहुत ज्यादा। इतनी टफ ट्रेनिंग, टफ ट्रेनिंग, रोंगटे खड़े हो जाते देखो वो हाइड्रेशन हो गया उसको। हाँ, डिहाइड्रेशन से वो उसको पांव नहीं लग रहे थे कि उसके जिस्म के साथ हैं या हाँ। नहीं, ये इनकी हिम्मत ही है जिस तरह ये करते हैं। जज्बा देखे उनको कहते हैं, जज्बा तो फिर चाहिए ना अपने मुल्क के लिए, इंतहा का जज्बा चाहिए, फिर ही ये काम होते हैं, ऐसे नहीं होते। होय होय, सलाम है, वाकई सलाम है इनको जिस तरह ये अपने। वैसे कुछ दोस्त हार भी मान जाते होंगे, लेकिन दिमाग जिस तरह उनको बताया जाता है, दिमाग में डाली जाती है बात कि आप लोग ही हैं जिन्होंने मुल्क का ख्याल रखना है, मुल्क के लिए कुछ करना है, फिर वो अंदर से हिम्मत निकलती है और फिर कुछ करते हैं। वो पहाड़ पे जाना इतना गर्मी में, बहुत 45 डिग्री टेम्परेचर होता है। ये हम बातें कर सकते हैं, हम तो बातें ही कर सकते हैं। सलाम है इनको बहुत ज़्यादा। चलो अगले पार्ट में मिलते हैं, अभी कुछ बातें सारी नहीं करते, अधूरी छोड़ के ना नेक्स्ट जब पार्ट पे हम रिएक्शन करेंगे उसके बाद, और फिर एंड पर खुल के बातें करेंगे कि क्या ट्रेनिंग थी और कितनी मुश्किल है। वैसे ये दुनिया की सबसे मुश्किल ट्रेनिंग में से एक है, एक है मानते हैं एक हाँ है। चलो अगली वीडियो में मिलते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जरूर कर दें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।